So this is Tuesday night in Vancouver, our first snow. Let's see, there's a couple buses Surrey there. first This car's trapped. snowstorm This guy's 2022 stuck. कनाडा। This guy's stuck. This guy hit a pole. आपको जो है इस This वीडियो में truck's stuck. फुटेज That दिखा रहे car's हैं stuck. That car's stuck. सरे Cops are dealing with an BC accident down वैंकूवर there. स्नोस्टॉर्म See people, all the 2022 hills way backed up. देख सकते हैं Nobody's जो है up here, and they're all trying इस to get कदर up जो है स्नो हो रही है this हाईवे way, स्नोस्टॉर्म। which is totally blocked. और We phoned the आप police, इस वीडियो blocked the में hill, and they should be doing it ये shortly. देख रहे हैं आपको जो है फुटेज दिखा रहे हैं स्नोस्टॉर्म के। ट्रैफिक सड़कों पे बहुत आहिस्ता आराम सुकून से चलाएं। महफूज जगह जो है अपना घर है। ये देखें गाड़ी जो चल रही है किस कदर, ये देखें इसकी जो है टायर स्लिप हो रहे हैं। ये देखें किस गाड़ी जो है ये चैन भी नहीं लगे हुए, लेकिन बर्फ़ काफ़ी हुई है, बर्फ़बारी जो है काफ़ी हुई, उस वजह से जो है हाईवे पे काफ़ी जो है फिसलन है। तो इस वीडियो में जो है आपको ये दिखा रहे हैं किस कदर जो है ये गाड़ी फिसलन का शिकार हो रही है। ये देखें, वीडियो को लाइक कर देना। थैंक यू। वॉच द वीडियो।